क्या आप जानते हो पैसिफिक ओशन दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे गहरा महासागर है। ये इतना विशाल है कि पूरी पृथ्वी के सभी जमीन के हिस्सों से भी ज्यादा क्षेत्र को कवर करता है। इसकी गहराई में छिपा है मरियाना ट्रेंच, जहां का सबसे गहरा हिस्सा चैलेंजर डीप माउंट एवरेस्ट से भी ज्यादा गहरा माना जाता है। पैसिफिक ओशन के अंदर हजारों द्वीप मौजूद हैं, जिनमें हवाई जैसे खूबसूरत स्थान भी शामिल हैं। लेकिन यह महासागर सिर्फ सुंदर ही नहीं बल्कि बेहद शक्तिशाली भी है। यहीं पर सबसे ज्यादा भूकंप और ज्वालामुखी गतिविधियां होती हैं, जिसे रिंग ऑफ फायर कहा जाता है। तो ये था पैसिफिक ओशन का एक छोटा सा रहस्य। ऐसे ही और शानदार फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब जरूर करें।